जंगल में रानो चिड़िया अपने बच्चों गुड़िया और कुकू के साथ रहती थी। उसकी सबसे गहरी दोस्त थी रानी चींटी। रानो हमेशा अपने बच्चों की हिफाजत के लिए फिक्रमंद रहती थी, खासकर उस जालिम चील शिकारी से। रानी बहन, मुझे गुड़िया और कुकू का बहुत ख्याल रहता है। ये घोंसला अब महफूज नहीं लगता। वो चील हर वक्त आसमान में मंडराता रहता है। रानो, तुम हिम्मत रखो, हम कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेंगे। रब पर भरोसा रखो। एक दिन रानो और रानी को जंगल के किनारे एक बड़ी सी खीरे की खेती दिखाई दी। वहाँ एक बहुत बड़ा पक्का हुआ खीरा था। रानो, वो देखो कितना बड़ा खीरा है। क्यों ना हम इसके अंदर एक छोटा सा घर बना लें। ये नरम भी है और चील की नजर से छिपा भी रहेगा। वाह रानी, ये तो बहुत अच्छा ख्याल है। दोस्तों, ये रहे हमारी आज की वीडियो के प्यारे सब्सक्राइबर्स और फॉलो हो जंगल के सुपरस्टार। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं मैं आपका नाम अपनी कहानी में लूं, तो देर किस बात की, जल्दी से कमेंट करके अपना नाम हमें भेजें। एक खीरे का घर, हमारे बच्चे उसमें बहुत खुश और महफूज रहेंगे। दोनों ने मिलकर उस खीरे को अंदर से खोखला करके एक खूबसूरत नरम सा घर बना दिया। रानो अपने बच्चों के साथ नए घर में रहने लगी। एक दिन सब पड़ोसी उनसे मिलने आए। अरे वाह रानो, तुम्हारा नया घर तो बहुत अनोखा है। बहुत ही हरा भरा और नरम है। बच्चे तो बहुत खुश होंगे। वाह रानो, घर तो बड़ा अनोखा चुना है। जमीन पर खीरे का। हाँ रानो बहन, किस्मत हो तो ऐसी। हमें तो घोंसले बनाने में ही उम्र गुजर गई और तुमने। लेकिन ये खीरा, ये कितना नाजुक है। संभल कर रहना। आप सबका शुक्रिया। बस मेरे बच्चों की हिफाजत होनी चाहिए। रानो की ये खुशी कालू और गोरी से देखी नहीं गई। वो दोनों सीधे उस जालिम चील शिकारी के पास पहुँचे। सलाम शिकारी महाराज, हमने आपके लिए नरम नरम शिकार ढूंढा है। बकवास बंद करो कालू, काम की बात बताओ, वरना तुम्हें ही अपना शिकार बना लूंगा। रानो चिड़िया के बच्चे वो घोंसले में नहीं हैं। वो जंगल के किनारे एक बड़ी सी खीरे की खेती में एक खीरे के घर में छिपे हैं। बहुत आसानी से मिल जाएंगे। खीरे का घर, ये तो बहुत अच्छी खबर है। उसी शाम जब रानो और रानी हमेशा की तरह दाना लेने गई थी, चील शिकारी उस पते पर पहुंच गया। हाँ, तो ये है वो नर्म घर। आज की दावत पक्की हुई। इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, चील शिकारी ने अपने मजबूत पंजों से उस नाजुक खीरे के घर पर हमला कर दिया। खीरा पल भर में चकनाचूर हो गया। चील अपने पंजों में गुड़िया और कुकू को दबाए आसमान में उड़ गया। जब रानो चिड़िया दाना लेकर वापस लौटी तो जमीन पर बिखरे हुए खीरे के टुकड़े देखे उसका दिल बैठ गया। गुड़िया, कुकू, मेरे बच्चों, तुम कहाँ हो? रानो, रानो, संभालो अपने आप को। वो चील नहीं। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। कुकू, गुड़िया, मेरी आँखों के तारे, एक बार अपनी माँ को आवाज दो। रानो की चीखें पूरे जंगल में गूंज रही थी। उसका दिल टूट चुका था। सारे परिंदे रानो के पास जमा हो गए। हरिया, हरियाली, बंटी और बबली, सबकी आंखों में आंसू थे। कालू कौआ और गोरी कौवी भी झूठा अफसोस जताने आ पहुँचे। रानो बहन, सब्र करो, अल्लाह को यही मंजूर था। कैसा सब्र बबली? मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई। मैं उनके बिना कैसे जीऊंगी? मैंने उनकी हिफाजत का वादा किया था। मैं एक नाकाम माँ हूँ। ऐसा मत कहो रानो, तुम दुनिया की सबसे अच्छी माँ हो। हाय रानो, ये क्या हो गया? बहुत बुरा हुआ। हमें तो यकीन ही नहीं हो रहा। मैंने तो पहले ही कहा था कि घर बहुत नाजुक है, पर हाय, हमें क्या पता था कि किस्मत ऐसा खेल खेलेगी। रानो अपने गम में डूबी हुई थी। सभी पक्षी अपने घर की और चल गए, लेकिन रानी चींटी का दिमाग तेज चल रहा था। उसे कालू और गोरी की बातें खटक रही थीं। चील की नजर तेज है,
लेकिन वो इतनी दूर से जमीन पर एक खीरे के अंदर छिपे बच्चों को कैसे देख सकता है? ये नामुमकिन है। जरूर किसी ने उसे खबर दी है। और वो गोरी कौवी, वो कैसे कह सकती है कि मैंने पहले ही कहा था? रानी चींटी ने सच्चाई का पता लगाने का फैसला किया। वो छिपकर कालू और गोरी के घोंसले के पास पहुंची। वो दोनों वहाँ अपनी जीत का जश्न मना रहे थे। क्या मजा आया। बड़ा नाज था ना रानो को अपने अनोखे घर पर। हमने एक ही झटके में सारी खुशी छीन ली। और वो चील मेरे एक इशारे पर काम कर दिया। अच्छा हुआ, बहुत इतराती थी वो। अब रोएगी जिंदगी भर। बस चुप, धीरे बोलो, दीवारों के भी कान होते हैं। किसी ने सुन लिया तो? हमें क्या, हम तो अफसोस जता कर आ गए। अब कोई हम पर शक नहीं करेगा। ये सुनकर रानी चींटी के पैरों तले जमीन खिसक गई। उसका दिल गुस्से से भर गया, लेकिन वो चुपचाप वहाँ से लौट आई। रानो चिड़िया हर रोज उस टूटे हुए खीरे के पास बैठकर रोती रहती। उसका दर्द देखा नहीं जा रहा था। एक रात जब वो रो रो कर फरियाद कर रही थी, वहाँ एक रोशनी हुई और एक जादुई परी जाहिर हुई। रानो, मैं तुम्हारा दुख समझ सकती हूँ। मैं तुम्हारी फरियाद सुनकर आई हूँ। आप तो जादुई परी हैं। प्लीज मेरी मदद कीजिए। मुझे मेरे बच्चे लौटा दीजिए। मैं उनके बिना मर जाऊंगी। बेटी रानो, मैं जादूगर हूँ, लेकिन मैं कुदरत के निजाम को नहीं बदल सकती। जो रूहें इस दुनिया से चली गई हैं, वो वापस नहीं आ सकती। तो फिर मेरा जीने का क्या फायदा? तुम्हारा दुख इतना गहरा है कि मैं उसे कम तो नहीं कर सकती, लेकिन मैं तुम्हारे बच्चों को हमेशा के लिए तुम्हारी आंखों के सामने रख सकती हूँ। तभी परी ने अपनी जादुई छड़ी घुमाई। रानो ने आसमान की तरफ देखा। 2 नए तारे एक साथ टिमटिमा रहे थे, बाकी सबसे ज्यादा रोशन। ये गुड़िया और कुकू हैं। जब भी तुम उन्हें याद करोगी, ये आसमान से तुम्हें देखेंगे। वो हमेशा एक साथ रहेंगे। रानो चिड़िया और रानी चींटी उन तारों को देखते रहे। रानो की आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन उसके दिल में एक अजीब सा सुकून था। मेरे बच्चे, मेरे तारे, हमेशा साथ रहना। तुम्हारी माँ तुम्हें यहीं से देखती रही। नदी के किनारे बसे इस जंगल में हवा बढ़ती जा रही थी। बाकी परिंदों ने तो अपने घोंसलों की मरम्मत कर ली थी, लेकिन रानो चिड़िया का घोंसला अब भी अधूरा और कमजोर था। रानो गरीब थी और इस साल सर्दी वक्त से पहले आ गई थी। उसके 2 छोटे बच्चे गुड़िया और कुकू घोंसले में सिमटे बैठे थे। अम्मी, ठंड लग रही है। क्या आज खाने को कुछ नहीं है? सुबह से पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। बच्चों, बस थोड़ा सब्र करो। ये हवा जरा थम जाए, मैं फौरन आप दोनों के लिए दाना लेकर आती हूँ। बाहर बर्फीली हवा साए साए की खौफनाक आवाज निकाल रही थी। रानो के घोंसले से कुछ ही ऊपर कालू कौवे का बड़ा और मजबूत घर था। कालू और उसकी पत्नी गोरी कौवी अपने गर्म घोंसले में बैठे नीचे रानो की बेबसी का तमाशा देख रहे थे। उनके घोंसले में सूखे मेवों और अनाज का भंडार था। अरे सुनिए जी, जरा नीचे तो देखिए। वो रानो कलमुही फिर अपने बच्चों को परों में दबाए बैठी है। लगता है इस सर्दी में तीनों ही जमकर मर जाएंगे। मैंने तो पहले ही कहा था, अकल चाहिए घर बनाने के लिए। ये चिड़िया होती ही बेवकूफ हैं। अरे घोंसला नदी के इतने करीब और इतनी कमजोर टहनी पर बनाया है कि एक तेज झोंका भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। रानो ने कालू और गोरी की बातें सुन ली। उसकी आंखों से आंसू बह निकले। कुछ देर बाद रानो के पुराने दोस्त हरिया तोता, हरियाली, बंटी कबूतर रानो का हाल जानने आए। वे सभी मौसम के बिगड़ते मिजाज से परेशान थे। रानो बहन, आप ठीक तो हैं? हमने सुना है आज रात बर्फानी तूफान आने वाला है। आपका घोंसला बहुत कमजोर लग रहा है। हाँ रानो भाभी, ये जगह महफूज नहीं है। नदी का पानी भी जमने लगा है और हवा सीधी आपके घोंसले से टकरा रही है। मैं क्या करूं बंटी भाई, जब से इनकी अब्बू गुजरे हैं मैं अकेली पड़ गई हूँ। दिन भर मेहनत करके भी इतना नहीं जुटा पाती कि इन बच्चों का पेट भर सकूं। घोंसले की मरम्मत के लिए तिनके जमा करने का वक्त ही नहीं मिला। रानो बहन, हिम्मत रखिए। ये लो बच्चे, ये थोड़े दाने खा लो। हम बस आपको आगाह करने आए थे। हो सके तो बच्चों को लेकर किसी सुरक्षित खोखल में चली जाइए। रानो ने उनका शुक्रिया अदा किया। गुड़िया और कुकू ने जल्दी जल्दी दाने खाए। रात होते ही मौसम ने अपना रूप बदल लिया, जिसे ठंड का कहर कहते हैं। अम्मी, मुझे सांस नहीं आ रही। मेरे पंजे सुन्न हो गए हैं।
नहीं मेरे बच्चों, हिम्मत रखो, मैं हूँ नंबर, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। मैं अपने परों से तुम्हें ढक लेती हूँ। उसका पूरा जिस्म अकड़ रहा था, लेकिन वो अपने बच्चों को बचाने के लिए सब कुछ सहने को तैयार थी। हवा का एक बेहद तेज और बर्फीटीला झोंका आया, जिससे रानो का घोंसला टूटकर नीचे गिर गया। वो तीनों बर्फ में बिखर गए। रानो फौरन उठी। उसने देखा गुड़िया और कुकू की आंखें ठंड से बंद हो रही थी। गुड़िया, कुकू, आंखें खोलो। नहीं बच्चों, आप सो नहीं सकते। अगर आप सो गए तो फिर कभी नहीं उठोगे। उठो मेरे लाल। तभी रानो को एक ही उम्मीद नजर आई। उसने अपने दोनों बच्चों को अपने पंखों में लपेटा और घिसटती हुई उसी पेड़ पर वापस चढ़ने लगी। रानो कालू के घोंसले के बाहर आती है। कालू भाई, दरवाजा खोलिए। कालू भाई, मेरी मदद कीजिए। अल्लाह के नाम पर दरवाजा खोलिए। कौन है इस तूफान में? अरे ये तो रानो है। क्या चाहिए तुम्हें? कालू भाई, मेरा घोंसला टूट गया। मेरे बच्चे मर रहे हैं। गुड़िया और कुकू ठंड से नीले पड़ गए हैं। खुदा के वास्ते बस आज रात के लिए अपने घोंसले के एक कोने में थोड़ी सी जगह दे दीजिए। मैं सुबह होते ही चली जाऊंगी। बस मेरे बच्चों को बचा लीजिए। दफा हो जाओ यहाँ से। हमारे पास फालतू जगह नहीं है तुम जैसी भिखारियों के लिए। और तुम्हारे इन गंदे बीमार बच्चों से हमारे बच्चों को भी बीमारी लग जाएगी। गोरी बहन, ऐसा जुल्म मत करो। ये भी तो बच्चे हैं। मैं इन्हें जमीन पर लिटा दूंगी। आपके बिस्तर को हाथ भी नहीं लगाऊंगी। निकल जाओ, हमें अपनी जान प्यारी है। तुम्हारे चक्कर में हम अपने बच्चों को खतरे में नहीं डाल सकते। कालू ने रानो को जोर से धक्का दिया। रानो बेचारी कमजोर लड़खड़ाकर वापस बर्फ में जा गिरी। रानो हिम्मत नहीं हारी। उसने सोचा हरिया भाई और बंटी भाई जरूर मदद करेंगे। वो अपने बच्चों को लेकर हरिया तोते के घोंसले की तरफ बढ़ी। हरिया और बंटी के घोंसले भी तूफान से आधे उजड़ चुके थे। रानो बहन, आप इस हाल में? भाई, मेरे बच्चे। हम क्या करें रानो बहन, हमारे बच्चे खुद ठंड से अकड़ रहे हैं। हम आपको अंदर बुला भी ले तो यहाँ इतनी जगह नहीं कि हम सब समा सके। हमारे बच्चे भी मर जाएंगे। रानो अब हिम्मत हार चुकी थी। मुझे माफ कर दो मेरे बच्चों, तुम्हारी अम्मी तुम्हें नहीं बचा सकी। तुम्हारी अम्मी बहुत कमजोर है। तभी तूफान के शोर के बीच उसे एक और खौफनाक आवाज सुनाई दी। एक काला साया मंडरा रहा था। वो जंगल की सबसे खूंखार शिकारी चील थी। वो तूफान में शिकार की तलाश में निकली थी और उसकी गिद्ध जैसी नजरें रानो और उसके बेसुध बच्चों पर पड़ चुकी थी। वाह, किस्मत हो तो ऐसी। इस जानलेवा तूफान में 3 शिकार, वो भी एक साथ। आज तो दावत हो जाएगी। रानो जानती थी कि वो इस चील का मुकाबला नहीं कर सकती। जैसे ही चील ने अपने नुकीले पंजों के साथ झपट्टा मारा, रानो अपनी सारी ताकत बटोरकर हवा में उछली। खबरदार, मेरे बच्चों को हाथ भी लगाया तो। रानो ने अपनी पूरी ताकत से चील की एक आंख पर चोंच मार दी। मेरी आँख! तेरी ये मजाल, छोटी सी चिड़िया, तूने बहुत बुरा किया। अब तू देख, मैं तुझे और तेरे बच्चों को कच्चा चबा जाऊंगी। मैं अभी वापस आती हूँ। चील घने बादलों में गायब हो गई। रानो हांफती हुई नीचे गिरी। उसने पागलों की तरह बर्फ में कोई महफूज जगह ढूंढनी शुरू की। तभी उसकी नजर पास ही गिरे एक सूखे खोखले तने पर पड़ी। उसका सुराख बहुत छोटा था। कुकू, गुड़िया, बस थोड़ी हिम्मत और हम बच जाएंगे। रानो उस खोखले तने तक पहुंची। उसने कुकू को उठाया और उस सुराख के अंदर धकेल दिया। दोनों बच्चे उस तने के अंदर महफूज हो गए थे। अम्मी, आप भी अंदर आ जाइए। रानो ने अंदर जाने की कोशिश की, लेकिन सुराख छोटा था। मेरी जान, मैं यही बाहर ठीक हूँ। मैं दरवाजे पर पहरा दे रही हूँ ताकि कोई जंगली जानवर अंदर ना आ सके। आप दोनों सो जाओ। रानो का जिस्म बर्फ से अकड़ रहा था। वो जानती थी कि वो जम रही है, लेकिन उसके दिल में सुकून था कि उसके बच्चे गर्म और महफूज है। तभी वो चील वापस आ गई थी। उसने रानो को देखा। रानो, हट जा मेरे रास्ते से। पहले तेरे बच्चों को खाऊंगी, फिर तुझे। जब तक मैं जिंदा हूँ, तुम मेरे बच्चों तक नहीं पहुँच सकती। चील ने अपने मजबूत पंजों से रानो को नोचना शुरू कर दिया। रानो का जिस्म लहूलुहान हो गया।
रानो तड़प रही थी, लेकिन उसने सुराख को नहीं छोड़ा। चील गुस्से में पागल हो गई। उसने अपना आखिरी जानलेवा वार किया। रानो की चीख उस बर्फीले तूफान में दब कर रह गई। वो मर चुकी थी, लेकिन मरते हुए भी उसके जिस्म ने उसके बच्चों की जान बचा ली थी। फिर चील हार मानकर जख्मी वहाँ से चली गई। सुबह तूफान थम चुका था। हरिया तोता, हरियाली तोती, बंटी और बबली रानो को ढूंढने निकले। रानो भाभी, आप कहाँ हैं? हाय अल्लाह, इस तूफान में वो बेचारी कहाँ गई होगी? तभी हरिया तोते की नजर उस खोखले तने पर पड़ी। नहीं नहीं रानो बहन। ये मंजर देखकर सबका दिल दहल गया। बंटी ने जब रानो के बेजान शरीर को हटाया तो अंदर से दो मासूम आवाजें आईं। अम्मी, क्या सुबह हो